मेरा मानना है कि जो बातें हमको प्राप्त हुई है वो ऑथेंटिक बातें हमारे सुधांशु जी ने बताई है अब जो जो इंक्वायरी करनी है वो इंक्वायरी कर लेंगे लेकिन जैसे सुप्रिया जी ने कल मेरे बारे में झूठा बोला कि पांच करोड़ थे एक पैसा मिला नाही पहिले मेरे पाच जी वापस सर शरद पवारांनी आज तुमच्यावरती टीका आहे शरद पवारांनी बारामतीमध्ये आरोप जे आहेत ते सिद्ध झाल्याशिवाय मी त्यांच्यावरती काही बोलणार नाही म्हणून नेहमीच मला असं वाटतं की माननीय शरद पवार साहेब एक मॅच्युअर्ड राजकीय नेते आहेत खूप सिनियर आहेत आणि ते मला तर खूप जवळून ओळखतात आशा हम शकत नहीं, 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 नहीं है धन्यवाद मैं मैं कल वहाँ नाला सोपारा जाने वाला हूँ ये किसी को पता नहीं था क्योंकि मैं वाड़ा से लौटते समय उम्मीदवार राजन नाईक को फोन किया कैसे चल रहा है उसने कहा हम कार्यकर्ता बैठे चाय पे आ जाओ अब कार्यकर्ता बैठे तो दस बारह बैठे ऐसा मानकर मैं वहाँ चला गया इसलिए कि ये किसी की साजिश नहीं कोई कारण नहीं और ऐसा कोई आपसी झगड़ा भी नहीं और मेरा मानना है कि एक राजनीतिक घटना का लाभ लेने का प्रयास विपक्ष ने किया क्योंकि वो हार रहे हैं, और जब पुलिस को और इलेक्शन कमीशन को कुछ नहीं मिला तो फिर भी ऐसा कहना ये गलत है पूरा गलत है पूरा झूठ है मुझे ही नहीं मालूम था मैं जाने वाला हूँ जो तय हुआ दो मिनट पहले तय हुआ ये तो वहाँ कल थे देख रहे थे तो मुझे मतलब मेरा आना हुआ बहुत अचानक हुआ कि निकल वो आ जाओ चाय के लिए मुझे लगा दस बारह लोग हैं तो मैं अंदर गया

अधिकृत मिळाल्याशिवाय सुधांशू त्रिवेदी कधीच पत्रकार परिषद करत नाही हा माझा त्यांच्याविषयी अनुभव आहे सुप्रिया ताईंनी आपलं म्हणणं मांडलेलं आहे की याची चौकशी करा तर मला वाटतं चौकशी होईल त्यात वास्तव बाहेर येईल माझं मत आहे की जे आरोप आपल्यावर होतात त्याविषयी चौकशी तर झालीच पाहिजे आणि चौकशीतना जे बाहेर चौकशी येईल पण सुधांशू त्रिवेदींचा माझा अनुभव आहे की ते असे राज्यसभा सदस्य आहेत की ठोस आरोप माइक्री नई तो जनरेटेड ऑडियो था सुप्रिया सूर्य का हो या फिर नाना पटोले या फिर अमिताभ गुप्ता का उस ऑडियो में जो है ये जो साफ तौर पर दिख रहा है और वही आरोप भी है तो पैसे के मामले में वहाँ पकड़े गए थे उस चीज को दबाने की कोशिश बीजेपी की तरफ से की मतलब मैं पकड़ा ही नहीं गया मेरे पास पैसा मिला ही नहीं तो जबान के बाद है क्या उसको चला धन्यवाद